very fine and with good health. After a long time, I'm doing this live with all of you because, same thing. We are doing very fresh and new workshop on business storytelling. Now, storytelling everyone loves. सभी को अच्छा लगता है, छोटे बच्चों को तो बहुत अच्छा लगता है, बट ये बात वहाँ तक ही नहीं रहती. मतलब ऐसे नहीं है कि सिर्फ छोटे बच्चों को स्टोरीज अच्छे लगते हैं. एक्चुअली हम सब स्टोरीज से घिरे हुए हैं. एक फिल्म ले लो, क्या है, अच्छी स्टोरी है, अच्छी कहानी है. न्यूज़ जो भी बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं, स्टोरीज बताना चाह रहे हैं. कोई भी आप बुक ले लो, मैगजीन ले लो, क्या बता रहे हैं, एक्चुअली स्टोरीज बता रहे हैं. आप सोशल मीडिया ले लो, उठा के कोई भी आप एक छोटा सा व्हाट्सएप का मैसेज भी ले लो, एक्चुअली दे आर ट्राइंग टू टेल यू स्टोरीज. एक पॉप सॉन्ग ले लो या कोई भी सॉन्ग ले लो, देर इज ऑल्सो वन ऑफ द मैसेज विच एक्चुअली दे आर टेलिंग थ्रू देयर स्टोरी. तो क्या एक्चुअली इम्पोर्टेंस है स्टोरी टेलिंग का? पहले तो ये है कि ऐसे नहीं है कि सिर्फ छोटे बच्चों को अच्छे लगते हैं, सभी को अच्छे लगते हैं. और अगर इस पर्टिकुलर टेक्निक का आप बिजनेस में यूज करोगे तो एक्चुअली यू आर गोइंग टू रॉक इन योर मार्केट एंड सी हाउ पीपल एक्चुअली गेट कनेक्टेड विथ यू, हाउ नाइस दे फील व्हेन एक्चुअली दे गॉट कनेक्टेड विथ यू बिकॉज यू आर हैविंग अ नाइस स्टोरी. एंड बिकॉज ऑफ दैट गुड स्टोरी एक्चुअली यू कैन सेल योर प्रोडक्ट्स लाइक एनी थिंग. सो दैट मे हैपन इफ एट ऑल यू वुड रियली लाइक टू लर्न दिस टेक्निक, लाइक हाउ टू गेट कनेक्टेड विथ योर ऑडियंस वेरी नाइसली एंड अट्रैक्ट मोर ऑडियंस ऑन योर सोशल मीडिया पेजेस और ऑन योर वेबसाइट, वेर एवर यू वुड लाइक टू एक्चुअली अट्रैक्ट द ऑडियंस, a great pool of audience. So for that you need actually good story, not only for the digital marketing purpose, but if at all you are in job, you are a student, and being a student you would like to give your presentations, and being a working professional you would like to actually connect with your bosses, or you may say in front of your clients, you'd like to give some presentation. At that moment of time, also, actually, you can add value to any of your business communication or presentations with the help of storytelling. Now, it's everyone knows it's a proven, research-based, very effective technique through which one can actually create a wonderful rapport. With audience, or you may say with their students or whoever, like what kind of audience you are having, based on that you may decide ki to whom you'd like to connect. If it's a one-on-one communication with your client and a business person, then that will make that kind of connect over here. If it's a teacher and student relationship, then that kind of connect will be there. Even you are a simple mother and you would like to actually communicate better through good positive parenting techniques to your ward, your child. In that case also, actually, these are very, very wonderful technique. So you should understand how you can create stories. Now, it's not like you have to go through many of the books of storytelling, or you have to search stories somewhere. No, it's whatever is going on, just add in the format of storytelling and how effectively you could communicate. That is the art behind this storytelling workshop. So let's understand how you could actually create better brand value in front of your audience through storytelling, and how you could actually achieve all your desired business goals through the technique of storytelling. So let's move on to the presentation for understanding what are the content and what exactly we are going to do within this workshop. What kind of technical details of this workshop are. So all these things, I'll just share my presentation with you all. Hope it must be visible to all of you. So let's see what all kind of thing we are going to do within this business storytelling workshop. Just a minute, I'll just adjust my frame. Okay.
Now these are just technical details or information about the this workshop. So we are starting this workshop on 9th of March. So actually it was started, it was today, it's 7th of March, but now 8th we are having Women's Day, International Women's Day, and because of that we have postponed it to 9th. So now 9th March we will start. 1 week duration is there, so 7 days you'll get all the sessions, live sessions will be there. So actually once you pay the fees, you will get added within main group, and on that WhatsApp main group you'll get all the details. So whatever link of the live sessions will be there, that will be provided. After live session, it may happen that everyone might have not to attend it, so those who were unable to attend that, for them we will provide recordings also on the main group, and along with that PDF lessons will be provided and presentations will also be provided. If at all additional images or anything else required, that will also be provided on the main group. And all these data, whatever is available, all 7 days on this main group, make you available on the Google Drive for the future access also. So all these kind of benefits you'll get, so lifelong access you'll get to for this workshop. And our timings will be 6:30 to 7:30 in the evening. So we understand that many of the people work beyond this time also, but standard we have considered that okay, up to 6 o'clock if you are working, so 6:30 to 7:30 you may make yourselves available for this workshop. If at all you could not make it, then in that case you have to go through the recording. As this we are doing for the first time, so that's why live sessions are there. Otherwise, you know that our workshops are generally in the recorded format. So this is the best opportunity to get connected with the trainer. Of course, I'll be there to guide you. So you can actually add whatever kind of points you are having in your mind. Also, whatever doubts and queries are there in your mind, actually on the spot, you can make it clear. So this is the additional benefit when we are actually doing live sessions. So it's a great opportunity because you are going to get the live sessions for all the 7 days. And there will be 4 workshops free, which cost around 15,000 rupees. So goal setting workshop is there, then success maximized workshop is there, money attraction workshop is there, then entrepreneurship development workshop is there. So these 4 workshops you will get absolutely free of cost along with this workshop. Now the cost of this workshop, actual price is 10,000 rupees, but now in the heavy offer we are giving it only at rupees 999. So this is, and various payment mode and all are available. For more details you can connect us on our phone numbers are provided within comment box. I'll provide the phone numbers and all. So this is what about the technical detail of the workshop. Now these are the contents, so let's understand what kind of topics we are going to cover within this workshop. So lesson one will see the introduction part, wherein we'll understand what exactly the meaning of storytelling means in business. How aise to nahi na ki kahaniyan bata ke hum product sell kar sakte, to exactly hame matlab karna kya hai jab hum bolte hain ki hame storytelling karna hai, to exactly kya karna hai. Ab kya hota hai, jaise aap kisi दुकान में कुछ खरीदने के लिए जाते हो तो आपको एक कनेक्ट बनाना पड़ता है आपके क्लाइंट के साथ. जब आप उनको उसके फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक बताने की कोशिश करते हो तो उनको वो बात जल्दी समझ में नहीं आती, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, उसको एक इस वे से, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल लेते हैं कि समझो एक पेरेंट है जो जिनको 2 बच्चे हैं, वो मेरे दुकान से ऑलरेडी एक लैपटॉप लेके गए हैं या फिर उन्होंने कहीं और से कोई लैपटॉप खरीदा है, एंड अब उनको उनके दूसरे बेटे के लिए लैपटॉप खरीदना है, एंड मैं लैपटॉप की डीलर हूँ, वेंडर हूँ, एंड मैं मेरे शॉप में लैपटॉप प्रोवाइड करती हूँ. अब मुझे अंडरस्टैंड हुआ कि अच्छा, इसके 2 बच्चे हैं, इनको 2 लैपटॉप की ज़रूरत है, या फिर एक उन्होंने ऑलरेडी ले लिया, अभी उनको एक लैपटॉप लेने की ज़रूरत है. तो मैंने उनको बताया कि आपके जैसे ही एक महाशय हमारे यहाँ पे आए थे एक लास्ट वीक में,
एंड उनका भी इसी टाइप का प्रॉब्लम था, वो ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते थे क्योंकि ऑलरेडी उनके पास एक अच्छे ब्रांड का लैपटॉप था एंड सेकेंड लैपटॉप में वो बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते थे। तो इसलिए मैंने उनको क्या सजेस्ट किया कि हमारे पास रिफर्बिश्ड लैपटॉप्स मिलते हैं जिसके ऊपर सेम 1 साल का वारंटी आपको न्यू इस पे भी मिलेगा एंड इस पे भी आपको 1 साल का वारंटी मिलने वाला है। कंडीशन एकदम ब्रांड न्यू है, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से है एंड कॉन्फ़िगरेशन भी आपको डिज़ायर्ड कॉन्फ़िगरेशन जिसमें आपका अच्छे से काम हो जाए वो आपको मिल रहा है। तो उनको वो बात बहुत अच्छी लगी, उनकी आंखों से आंसू आ गए एंड उन्होंने एक्चुअली मेरा सजेशन तो लिया ही, लेकिन उनको ये बात बहुत अच्छी लगी कि मैं तो उनको उनका वो तो बजट लेके चल रहे थे तो मैं उनको महंगा वाला भी बेच सकता था, मेरे पास तो काफ़ी न्यू भी थे, लेकिन फिर भी मैंने उनको वो सजेस्ट किया जो उनके काम आए। तो आप भी इस टाइप का सॉल्यूशन अप्लाई कर सकते हैं एंड एक्चुअली ये बात सुनने के बाद क्लाइंट फील करेगा कि अच्छा इसको पैसे कमाने से ज़्यादा उसके क्लाइंट की ज़्यादा परवाह है एंड एक्चुअली वो उनको महंगा देने की बजाय उनके पैसे बचा के वो उनको वो दे रहा है जो रियली यूजफुल भी है एंड उनके हित में है। तो इस टाइप की जब आप स्टोरीज बताते हो तो एक्चुअली आप क्या हुआ कि पहले अगर आपने सिर्फ प्रोडक्ट के फीचर्स बताए एंड प्रोडक्ट के कैरेक्टरिस्टिक्स बताए होते तो ही माइट नॉट बी वेरी मच ही माइट नॉट गेट वेरी मच क्लैरिटी ऑन इट बिकॉज अब हाँ इतने लैपटॉप्स रखे हैं उसमें से एक लैपटॉप ये भी है जिसकी ये फीचर्स है, बट अब उसके पास स्टोरी है ना। आपने उनको कहीं और लेके गए एंड आपने उनको किसी और की स्टोरी बताई कि इस तरह से हुआ था एंड फिर वो बहुत इमोशनल भावुक होके वो ये लेके गए एंड नाउ उनके जो मतलब किसी और की जो भावनाएं हैं वो भी उनको समझ में आ गई कि अच्छा और ये दुकान के जो ओनर है ये भी सबके भलाई के बारे में सोचते हैं। सो दैट काइंड ऑफ यू में से कनेक्ट विल फॉर्म एंड नाउ ही विल नॉट थिंक अबाउट मच अबाउट द प्राइजिंग एंड ऑल बिकॉज ऑलरेडी उन्होंने उनको लग रहा है कि उन्होंने उनके पैसे बचा दिए। अब इस टाइप का जब आप कनेक्ट फॉर्म करते हो तो एक्चुअली जो क्लाइंट है वो आपको किसी और नज़रिए से देखना शुरू करता है एंड फिर उनके जो बाइंग डिसीजन है वो इमोशनली ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। तो दैट इज एक्चुअली कॉल्ड एज रैपो बिल्डिंग और गेटिंग दैट कनेक्ट, पर्सनल कनेक्ट विथ योर क्लाइंट। सो ये एक हो जाता है पर्पज स्टोरी टेलिंग का कि क्यों बताने हैं स्टोरी। तो जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल बताया तो आपको आया होगा कि अभी तो आपको मतलब मेमोराइज भी हुआ होगा कि कितनी बार ऐसे होता है कि हम कहीं जाते हैं तो वो प्रोडक्ट नहीं बेचते, वो उनकी स्टोरी बेचते हैं एंड उसके बेसिस पे एक्चुअली हम इतना इम्प्रेस्ड या इमोशनल या भावुक हो जाते हैं कि हम प्रोडक्ट को नहीं उनकी कहानी को खरीदते हैं। तो यही चीज़ है कि आपको क्यों स्टोरी टेलिंग करना है। सो दैट इज़ वॉट इज़ द पर्पज ऑफ स्टोरी टेलिंग एंड यू मस्ट बी अंडरस्टैंडिंग कि वॉट आई वॉन्ट टू से फ्रॉम बिजनेस स्टोरी टेलिंग। नाउ व्हाट आर द इम्पोर्टेंस ऑफ स्टोरी टेलिंग, क्यों करना है? तो यही अभी मैंने जैसे बताया आपको, एक ब्रांड अवेयरनेस है, एक अगर आपको मतलब बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटी लोग भी है कि अगर उनकी कहानी में दम है ना, कोई स्पोर्ट्स सेलिब्रिटी है, कोई यू में से बॉलीवुड सेलिब्रिटी है, हॉलीवुड सेलिब्रिटी है, अगर उनकी कहानी में बहुत दम है ना, अब इवन आप जो राइटर्स एंड आर्ट फील्ड से रिलेटेड जो लोग हैं जो पेंटिंग करते हैं, फोटोग्राफी करते हैं, तो इसमें भी जो सेलिब्रिटी काइंड के लोग हैं अगर उनके पास एक दमदार स्टोरी है तो एक्चुअली लोग उनकी स्टोरी के साथ कनेक्ट हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, उनको वो वायरल हो जाता है कंटेंट एंड उनको लोग फॉलो करना शुरू कर देते हैं। तो एक्चुअली दिस इज व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ स्टोरी टेलिंग यू आर गोइंग टू मेक ऑन अदर्स माइंड एंड दैट्स हाउ एक्चुअली यू वुड कनेक्ट विद देम। नाउ व्हाट आर द स्टोरी, व्हाट इज मीन बाय स्टोरी टेलिंग एंड व्हाट आर द डिफरेंट टॉपिक्स कवर्ड, सो दैट विल ऑल्सो बी इंट्रोड्यूस इन लेसन नंबर 1। नाउ मूविंग टू लेसन नंबर 2, नाउ ह्योर विल अंडरस्टैंड बिल्डिंग ट्रस्ट विद कस्टमर। तो कहानी के माध्यम से हम लोगों के साथ किस टाइप का ट्रस्ट बिल्ड कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम कस्टमर का ट्रस्ट विन करने के लिए उनको किस टाइप की स्टोरी बताएंगे। अभी जैसे मैंने आपको एक लैपटॉप का एग्जाम्पल बताया था, वही एग्जाम्पल आप किसी और चीज़ के साथ ले लो एंड उसके साथ आप एक कहानी जोड़ के उनको बता दो, एक ट्रस्ट की भावना, मतलब आप ऐसी स्टोरी बताओ कि जहाँ पे ट्रस्ट
फैक्टर आ रहा है कि सिर्फ विश्वास के बेसिस पे ऐसे हुआ, एंड तब उनको एक्चुअली वो समझ में आएगा कि अच्छा कुछ हो ना हो यहाँ पे ये जो ब्रांड है ये अपने कस्टमर्स का ख्याल रखती है, कुछ भी प्रॉब्लम हो जाए वो कस्टमर्स को हेल्प करती है, उनको सपोर्ट करती है। तो इस टाइप का अगर बॉन्डिंग आ जाए तो एक्चुअली फिर वो आपको कभी नहीं छोड़ेंगे। तो उस टाइप का ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए भी आपको एक अच्छी दमदार कहानी होना आपके पास बहुत ज़रूरी है। देन हाउ डज स्टोरी टेलिंग बिल्ड अ स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप विद द कस्टमर? आप किस टाइप से कस्टमर्स के साथ एक पॉजिटिव रिलेशनशिप बिल्ड कर सकते हो ये भी हम इस लेसन नंबर 2 में अंडरस्टैंड करेंगे। फिर हम देखेंगे कि क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं स्टोरी टेलिंग के, आप कर रहे हो नहीं कर रहे हो, तो एग्जैक्टली करोगे तो क्या बेनिफिट होंगे, तो इस टाइप की भी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। नाउ लेसन 1 और लेसन 2 हमने देख लिया कि इसमें क्या कंटेंट है, नाउ लेट्स गो डीपर कि उसके आगे के जो लेसन्स है उसमें हम क्या देखने वाले हैं। तो लेसन 3 में हम देखेंगे हाउ टू बिल्ड अ गुड स्टोरी। हम एक्जैक्टली देखेंगे कि अभी हमें ठीक है मेरा जो भी समझो किसी का होटल इंडस्ट्री है, किसी का ट्रैवल इंडस्ट्री में है बिजनेस, किसी का डिजिटल मार्केटिंग में है, किसी का एजुकेशन फील्ड से रिलेटेड बिजनेस है, कोई भी आप ले लो, कोई आर्ट इंडस्ट्री से रिलेटेड है, कोई फैशन डिजाइनर है, तो जो भी टाइप की इंडस्ट्री में आप एक्चुअली काम कर रहे हो आपका बिजनेस है उसके लिए आप स्टोरी कैसे डेवलप करोगे, तो उसका कोई पर्टिकुलर सिस्टमेटिक स्ट्रक्चर या फॉर्मेट है तो वो हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे कि उस फॉर्मेट में एक्चुअली आपकी जो भी कहानी है उसको आप किस तरह से पोर्ट्रे कर सकते हो। उसके कुछ एग्जाम्पल्स हम आपको देंगे, हम हर इंडस्ट्री का एक सर्विस इंडस्ट्री और एक प्रोडक्ट इंडस्ट्री का एग्जाम्पल अब भी आपको यहाँ पे देंगे। फिर स्ट्रक्चर ऑफ सिस्टमेटिक स्टोरी टेलिंग इन द एग्जाम्पल स्टोरीज। अब जो एग्जाम्पल स्टोरीज हम बताएंगे फिर उसमें क्या उस स्ट्रक्चर को, जिस स्ट्रक्चर को हमने ऑलरेडी बताया कि भाई इस स्ट्रक्चर में अगर आप आपकी स्टोरी बताओगे तो वो इफेक्टिव रहेगी। अब जब हम एग्जाम्पल्स बताएंगे तब उसमें उसको स्ट्रक्चर को भी एक्सप्लेन करेंगे कि अच्छा ये एग्जाम्पल हुआ, ये हमने स्टोरी क्रिएट किया, अब हमने जो स्ट्रक्चर दिया था तो देखो ये ऐसे होता है, तो अभी आपको किस तरह से बिल्ड करनी है आपकी स्टोरी, तो उस तरह से आप उसको अंडरस्टैंड करोगे कि अच्छा अब मेरी स्टोरी अगर मुझे बनानी है तो मैं इस स्ट्रक्चर के फॉर्मेट में अगर जाती हूँ तो मुझे एक्चुअली स्टोरी बनाने में आसानी होगी और लोगों को भी उसको कनेक्ट होने में आसानी होगी। सो दैट टाइप ऑफ प्रोसेस वी विल डू ड्यूरिंग दिस वर्कशॉप। नाउ लेट्स मूव ऑन। अभी हमने लेसन 3 लेसन तक देखा है कि क्या क्या चीज़ें हम देखने वाले हैं। अब मैंने सारे लेसन्स इस पीपीटी में प्रेजेंटेशन में नहीं डाले हैं, अदरवाइज इट विल बी वेरी लेंदी, सो दैट्स वाई आई हैव एडेड ओनली फ्यू लेसन्स। इनिशियल मैंने 5-6 लेसन इसमें डाले हैं, मोर मे बी और एक आधी पीपीटी होगी, बट इसके अलावा काफ़ी लेसन्स है जिसमें और कॉन्टेंट आपको मिलने वाला है। तो मैंने प्रोजेक्ट किया है कि एटलीस्ट मैं एक दिन में आपको 2 लेसन कवर करूँ तो फिर 7 दिन में मैं 14 लेसन आपको कवर कर सकती हूँ। तो इस टाइप से जितना भी कंटेंट आपको कंज्यूम करना है उसके हिसाब से आप उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो। एंड ये सारे जो भी वर्कशॉप हम लेते हैं एक्चुअली हमारा जो यूएसपी है कि इसको लेके, इस कंटेंट को लेके एक्चुअली लोग किस तरह से अपना जो रियल लाइफ प्रॉब्लम्स है उसको उसके बेटर सॉल्यूशंस ले सकते हैं, उसको लाइफ रियल लाइफ में किस टाइप से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, यहाँ से चीज़ें सीख के आप एक्चुअली जैसे रेडी टू कुक होता है, रेडी टू ईट होता है, वैसे रेडी टू यूज़ वाला कंटेंट हम आपको देते हैं कि जिसको रेडी टू इम्प्लीमेंट मीन्स आप यहाँ से उसको लो एंड वहाँ पे आपको उसको इम्प्लीमेंट करना है, तो आपको एक्चुअली वो एक्सपीरियंस मिलेगा इस वर्कशॉप के अंदर कि एग्जैक्टली मुझे मेरी स्टोरी कैसे बनानी है, मुझे मेरी ब्रांड वैल्यू कैसे बनानी है, इम्प्रूव करनी है, मुझे मेरे क्लाइंट के साथ कनेक्ट कैसे इम्प्रूव करना है, मेरे क्लाइंट्स कैसे ज़्यादा बढ़ेंगे एंड मेरा अल्टीमेटली बिजनेस गोल जो भी है, सक्सेस का फॉर्मूला जो भी है वो मैं कैसे अचीव करूँ। तो ये इसके थ्रू यूज दिस एज अ टेक्निक एंड टूल टू अचीव योर अल्टीमेट गोल्स इन योर लाइफ। सो लेट्स मूव ऑन टू द वर्कशॉप नाउ अगेन। सो लेट्स सी व्हाट ऑल काइंड ऑफ थिंग्स वी आर गोइंग टू सी इन लेसन नंबर 4। सो लेसन नंबर 4 विल हाउ टू प्रेजेंट अ स्टोरी टू ऑडियंस। जब अभी आपने स्ट्रक्चर अंडरस्टैंड कर लिया, आपने बेनिफिट्स अंडरस्टैंड कर लिया, अब हम समझते हैं कि भाई अब तो मुझे प्रेजेंट करनी है ना, अब मुझे समझ में आ गया कि ये मेरी स्टोरी है, मैंने स्टोरी का स्ट्रक्चर भी बना लिया, फॉर्मेट भी बना लिया, मैंने स्टोरी भी बना ली, लेकिन अभी मुझे उसको प्रेजेंट करना है, राइट? तो वो मैं प्रेजेंटेशन कैसे करूँ? तो
पहले तो मुझे मेरा ऑडियंस अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, फिर मुझे ऑडियंस के सामने उसको प्रेजेंट करना पड़ेगा. सो व्हाट्स मोर इम्पॉर्टेंट फॉर इफेक्टिव स्टोरी टेलिंग अदर दैन द फाइव सेंसेस? अभी ये जो पांच सेंसेस है, मतलब कोई भी देखेगा, सुनेगा, उसको महसूस करेगा, एंड किस टाइप की एक्चुअली वाइब्रेशंस है उस टाइप से उसको वो, जैसे हम बोलते हैं ना, देखना, सुनना, सूंघना, टेस्ट करना, तो जैसे यहाँ पे सूंघना एंड टेस्ट करना, इट विल बी अ काइंड ऑफ वाइब्रेशंस ओनली. थ्रू दैट ओनली दे मे फील दैट स्टोरी, बिकॉज उसको खा तो नहीं सकते, सूंघ भी नहीं सकते, तो दैट्स वाई. या बट वी कैन फील इट थ्रू द वाइब्रेशंस कि किस टाइप की वो खुशबू महक फैला रहा है. तो हाँ, ये पांच सेंसेस ही यूज होते हैं जब भी कोई इंफॉर्मेशन कोई भी कंज्यूम करता है तो. लेकिन इसके अलावा भी क्या चीज़ें हम कर सकते हैं कि एक्चुअली वो उनके दिल तक पहुँचे? Then what should you do to become effective storyteller? आपको क्या करना है? अगर आपको अच्छा storyteller बनना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे? आप किस तरह से अपने आप को एक बेहतरीन storyteller बना सकते हैं? उसके भी टिप्स यहाँ पे आपको इस वर्कशॉप के अंदर मिलेंगे. Then what should you not do as a storyteller? मतलब storyteller तो बहुत लोग अपने आप को storyteller बोल सकते हैं. कोई भी जो स्टोरी बता सकता है वो स्टोरी टेलर है, और हम कम्युनिकेट भी कर रहे हैं तो एक्चुअली हम स्टोरी बता रहे हैं, राइट? तो हर कोई वैसे तो बातें करता ही है, लेकिन एक इफेक्टिव स्टोरी टेलर क्या करता है, उसने क्या करना चाहिए, उसने क्या नहीं करना चाहिए, तो उसके डूज एंड डोंट्स क्या है, कौन सी चीज़ें उसने यूज़ करनी चाहिए, कौन सी चीज़ों को यूज़ नहीं करना चाहिए. अब जैसे हम टीचर्स को बताते हैं, मतलब हमारा जो टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, तो छोटे बच्चों को, उनको जब स्टोरी बतानी होती है तो हम उनको कुछ डूज एंड डोंट्स बताते हैं. अब उनके डूज एंड डोंट्स बहुत सिंपल होते हैं कि छोटे बच्चे हैं, उनको डरावनी स्टोरी मत बताओ, कोई चुड़ैल, भूत, पिशाच, डायन, ड्रैगन, इस टाइप के जो डेंजर एनिमल है, डायनासोर एंड ऑल, इनके स्टोरीज मत बताओ. उनको थोड़े से पॉजिटिव स्टोरीज बताओ. अब जब आप स्टोरी बताते हो तो आपके मतलब नरेटिव होनी चाहिए, उसमें एक्सप्रेशंस होने चाहिए, उसमें वॉइस मॉड्यूलेशन होना चाहिए, आपका जो पिच है वो प्रॉपर जगह पे, हाई लो एंड ऑल दिस काइंड ऑफ थिंग्स, योर बॉडी जेस्चर्स, योर एक्सप्रेशंस, दैट शुड मैच विद द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द स्टोरी एंड एवरीथिंग. सो दीज आर ऑल काइंड ऑफ थिंग्स वी जनरली टेल टू आर वॉट एवर काइंड ऑफ स्टूडेंट वी आर हैविंग एज अ टीचर, लाइक दे आर गोइंग टू प्रेजेंट स्टोरीज इन फ्रंट ऑफ द स्टूडेंट्स. नाउ जनरली वॉट वी मेक दैम टू डू इज टू मेक इट विजुअलाइज, बिकॉज छोटे बच्चे हैं, उनको बहुत बार इतना एक्सपीरियंस नहीं रहता, उन्होंने लाइफ इतनी देखी नहीं है. आप जो चीज़ें बताना चाहते हो अगर उन्होंने पहली बार देखी नहीं है तो वो विजुअलाइज कैसे करेंगे? बिकॉज विजुअलाइजेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट एज एंड वेन यू आर एक्चुअली टेलिंग समथिंग. आर माइंड अंडरस्टैंड ओनली थ्रू पिक्चर्स, इमेजेस. अपना जो सबकॉन्शियस माइंड है उसको चीज़ें, एक्चुअली वो अंधा है, उसको दुनिया नहीं दिख रही है. तो हम जो थॉट क्रिएट कर रहे हैं उसमें से उसको वो विजुअलाइज करता है, उसको पिक्चर फॉर्मेट में डालता है, उसकी तरह से हम अंडरस्टैंड करते हैं चीज़ों को. मतलब जब मैं बोलती हूँ माइंड में एप्पल, तो आई कैन सी दैट पिक्चर ऑफ एप्पल, आई कैन नॉट सी द APPLE स्पेलिंग, आई कैन सी ओनली द पिक्चर्स. सो एज द डिक्शनरी ऑफ माई सबकॉन्शियस माइंड इज इन द फॉर्मेट ऑफ पिक्चर, आई नीड टू विजुअलाइज इट. अंटिल एंड दिस आई नॉट विजुअलाइज इट, इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू अंडरस्टैंड इट और मेक द कनेक्ट विद इट. सो वॉट हैपन्स इज, बहुत बार ऐसे होता है कि छोटे बच्चों को, उन्होंने इतनी दुनिया देखी नहीं, उनको नहीं पता है. अगर उन्होंने पहाड़ नहीं देखा होगा तो आप बताओगे नदी है, जंगल है, पहाड़ है, अगर उन्होंने कभी देखा नहीं होगा तो कैसे विजुअलाइज करेंगे? यू शुड एक्चुअली गिव देम सम विजुअल एड्स टू रिप्रेजेंट योर स्टोरी, एंड देन एक्चुअली वी ऑल्सो टीच देम डिफरेंट वे ऑफ मेकिंग दिस विजुअलाइजेशन इफेक्टिव. तो हम कभी पपेट्स के थ्रू बनाने के लिए बोलते हैं, कभी उनको फ्लैश कार्ड्स बोलते हैं, तो अलग अलग वे होते हैं जिसके थ्रू एक्चुअली हम छोटे बच्चों को स्टोरी डिलीवर करते हैं. अब वो यहाँ पे बिजनेस में वो सारी चीज़ें काम नहीं आएगी, बट फिर भी मैंने आपको एग्जांपल बताया इसके लिए कि भाई हाँ, छोटे बच्चों के साथ हम इस तरह से कनेक्ट करते हैं. बट जब बातें आती है बिजनेस की, तो ऑफकोर्स वी आर नॉट गोइंग टू टॉक अबाउट सम टेल स्टोरी, है ना. हम फ्रिक्शनल स्टोरी या टेल स्टोरी की बात नहीं करेंगे. यहाँ पे एक्सपीरियंसेस होंगे, यहाँ पे रियल लाइफ जो भी हीरोज़ हैं उनकी बातें होंगी, उनके प्रोडक्ट जिन्होंने यूज़ किए हैं उनकी बातें होंगी,
यहाँ पे आपका स्ट्रगल, आपने इस ब्रांड को किस तरह से इतना सक्सेसफुल बनाया है, यहाँ पे आपकी पर्सनल स्टोरी आ सकती है। तो उस स्टोरी को आप किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, उस स्टोरी को किस तरह से आप बताएंगे, तो उसके सारे तरीके हम यहाँ पे बताएंगे। देन आपके डूज डोंट्स हो गए, उसके बाद हम सी फॉर्मूलाज बताएंगे। तो 3 C's फॉर्मूला जो है वो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो वो क्या है, कन्वे, कंडक्ट एंड ऑल दैट, वो हम वहाँ पे देखेंगे कि क्या है वो एग्जैक्टली। देन हाउ टू बिल्ड अ नरेटिव फॉर योर कंपनी, आपके कंपनी के लिए आप कैसे नरेटिव क्रिएट करेंगे। तो पहले तो आपका नॉलेज मैनेजमेंट आपको करना पड़ेगा, एग्जैक्टली किस टाइप का नॉलेज आप आपके क्लाइंट को देना चाहते हैं, तो उसको आप कैसे मैनेज करेंगे, उसको आप कैसे एनालाइज करेंगे। फिर आप जो रिक्रूटमेंट आप करते हो उसमें आप किस टाइप की चीजें करते हो, क्या कौन से लोगों को आप रिक्रूट करते हो, कौन से लोग आपके साथ काम कर रहे हैं, बहुत आपके पिलर्स कौन है, आपका एक्सपीरियंस कितना है, ये सारी चीजें बहुत मैटर करती है। देन आपका प्रेजेंटेशन, आप किस तरह से अपने आप को लोगों के सामने पोर्ट्रे कर रहे हो, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो ऑल दिस काइंड ऑफ थिंग, आपका अगर आपको नरेटिव वे में डालना है आपका स्टोरी, तो आपको क्या चीजें हैं जिसको कंसिडर करना है आपकी स्टोरी बताते टाइम पे, तो वो हम लेसन 5 में सीखेंगे। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड बेटर। सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट चैप्टर, दैट इज लेसन नंबर 6 एंड लेसन नंबर 7। अब यहाँ पे क्या है, इंक्रीजिंग द इकोनॉमिक वैल्यू ऑफ योर बिजनेस। अब सबसे पहले तो क्या मैं कहानी बता के ज्यादा पैसे कमा सकती हूँ, क्या मेरी ब्रांड वैल्यू बढ़ा सकती हूँ, क्या मुझे ज्यादा क्लाइंट्स मिलेंगे, क्या मुझे ज्यादा इकोनॉमिक जो भी मेरे प्रॉफिट्स है वो बढ़ने वाले हैं, मेरा रेवेन्यू बढ़ने वाला है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यही अपने आप से पहले पूछनी पड़ेगी। तो हाँ, ये हम यहाँ पे पॉइंट कवर करने वाले हैं लेसन नंबर 6 में। सो कैन स्टोरी टेलिंग इंक्रीज द इकोनॉमिक वैल्यू ऑफ योर प्रोडक्ट और सर्विस। सो यस, उसके लिए तो आपको पता होंगे कई एग्जाम्पल्स हैं इस वर्कशॉप के अंदर भी, मैं कई एग्जाम्पल डिस्कस करने वाली हूँ जो लेकिन इसके अंदर नहीं है, वर्कशॉप के अंदर वो एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे क्या था कि एक कंपनी थी जो टॉयज बनाती थी, एंड बहुत सारे अलग अलग छोटे मोटे अलग अलग टाइप के टॉयज उनके पास थे, लेकिन उनका सेल कुछ खास नहीं था। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने उनके टॉप जो ऑर्गेनिकली ठीक ठाक मेजर जा रहे थे ऑलरेडी, तो उन्होंने क्या किया, उनको आइडेंटिफाई किया, 1, 2, 3, 4 अप टू 10 to 15 प्रोडक्ट उन्होंने आइडेंटिफाई किया, एंड वो कुछ स्टोरी टेलर्स को उन्होंने लाया एंड उन्होंने उनको दिया प्रोडक्ट, जो भी है प्रोडक्ट है या फिर टॉय है जो भी है उसको दिया, और उसको बोला कि आपको इससे इसके रिलेटेड एक स्टोरी बनानी है। एंड एक्चुअली उन्होंने जो भी 10-15 प्रोडक्ट आइडेंटिफाई किए थे सबके, उन्होंने सबसे स्टोरी लिखा के लिए, एंड देन दे स्टार्टेड प्रोजेक्टिंग दो स्टोरीज विच इज रिवॉल्विंग अराउंड दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट। रियल है, फ्रिक्शनल है, जो भी है, बट स्टोरी थी जो उस प्रोडक्ट के अराउंड रिवॉल्व हो रही थी। तो एक्चुअली क्या हुआ कि सडनली ये जो 10-15 प्रोडक्ट्स का उन्होंने स्टोरीज क्रिएट किया था, तो लोग उन स्टोरीज को एक्चुअली लिटरली लेने लगे, एंड उस प्रोडक्ट के जो सेल्स है, मतलब उनके पास हो सकता है 100-200 प्रोडक्ट है, लेकिन उन्होंने सिर्फ 10 को आइडेंटिफाई करके 10 के पहले किए थे, तो उनकी सेल अचानक बढ़ गई बहुत ज़्यादा। मतलब उन्होंने सोचा भी नहीं था, इतना बिजनेस जो है वो डाउन चल रहा था, ये उन्होंने जस्ट एक पैतरा, एक तरीका जैसे होता है वैसे इम्प्लीमेंट किया, एंड उनका सेल इतना बढ़ गया कि उन्होंने उनके सारे के सारे जो 300 प्रोडक्ट्स है उनके सभी के लिए स्टोरी बनाना शुरू कर दिया, एंड दे स्टार्टेड डिलीवरिंग इट इन अ वेरी यूनिक एंड अ वेरी क्रिएटिव फॉर्मेट। एंड एक्चुअली इट हैज हैपेंड दैट देयर वॉट एवर काइंड ऑफ सेल देवर डूइंग इनिशियली, एक्चुअली रैपिडली इट हैज ग्रोन टू 10x और यू मे से मोर देन दैट ऑल्सो। सो दिस काइंड ऑफ थिंग हैपन्स, सो दैट्स वेयर इफ यू विल से इकोनॉमिक वैल्यू, सो या डेफिनेटली इट्स गोइंग टू इंक्रीज योर इकोनॉमिक वैल्यू इफ यू आर एडिंग गिविंग सम काइंड ऑफ फ्लेवर ऑफ स्टोरीज टू ईच एंड एवरी प्रोडक्ट। देन स्टोरी टेलिंग यूजिंग डेटा एंड नंबर्स, सो स्टोरी टेलिंग विद डेटा, सो इफ यू आर हैविंग अ गुड अमाउंट ऑफ डेटा विथ यू। हाँ, अगर एक एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे जनरली किसी भी स्कूल की जो रेटिंग होती है वहाँ से जो 10th और 12th के जो रिजल्ट आते हैं उसमें कितने मेरिट्स आए, कितने फर्स्ट क्लास आए, कितने डिस्टिंक्शन आए, ये सारा जो डेटा होता है उनका, उस डेटा पे बेस्ड उनका रैंकिंग होता है कि ये इंस्टीट्यूट एक्चुअली कितने
ग्रेड का है या फिर जो भी है इसकी रैंकिंग क्या है। तो ये जो डेटा होता है एक्चुअली हमारे नंबर्स जो है, हमारा डेटा जो है वही हमारे लिए सबसे बड़ी कहानी है, वही हमारी सबसे बड़ी पूंजी है। उसके बेसिस पे एक्चुअली हम बहुत सारी कहानियां बना सकते हैं एंड बहुत अच्छे से उसको अगर हम इफेक्टिवली प्रेजेंट करें तो एक्चुअली दैट कैन रियली क्रिएट वंडर्स। आपको वो बहुत ही हेल्पफुल रह सकता है अगर आपने उस डेटा का, उस इंफॉर्मेशन का अच्छे से स्टोरी टेलिंग के लिए यूज किया तो। देन डेटा विजुअलाइजेशन, हाँ, अब नंबर्स फॉर्मेट में जब हम दिखाते हैं तो इट बिकम्स वेरी कॉम्प्लेक्स एंड नो वन लाइक्स टू गो थ्रू सम कॉम्प्लेक्स फिगर्स एंड ऑल। बट इफ यू विल शो रिप्रेजेंट दैट डेटा विजुअली इन द इन टर्म्स ऑफ ग्राफ्स और इन टर्म्स ऑफ सम काइंड ऑफ पाई चार्ट्स और समथिंग, एक्चुअली दैट विल बिकम वेरी इफेक्टिव एंड पीपल विल अंडरस्टैंड इट वेरी नाइसली एंड दे कैन फॉर्म द कनेक्ट विथ यू बिकॉज दे कैन सी द डेटा इज वर्किंग फॉर यू एंड दैट्स हाउ एक्चुअली दे मे बिलीव इन यू, दे विल ट्रस्ट इन यू, दे विल मेक दैट क्रिएट दैट बॉन्ड विथ यू एंड दे विल गेट रेडी टू वर्क विथ यू एंड देन ऑब्जेक्टिव ऑफ डेटा विजुअलाइजेशन। सो हाँ, डेटा विजुअलाइज कराने का भी क्या ऑब्जेक्टिव, उसके भी एंड क्या एम्स होने चाहिए और वो किस टाइप से आपको दिखानी है, तो वो भी हम यहाँ पे इस लेसन में डिस्कस करने वाले हैं। अब इतना नहीं, और भी बहुत कुछ है जो हम इस लेसन में देखने वाले हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम इस वर्कशॉप के अंदर देखने वाली है, बट यहाँ पे मैंने इतनी ही चीज़ों को ऐड किया है। सो अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर हम ओवरव्यू देखते हैं कि आज स्टोरी टेलिंग वर्कशॉप में हम क्या क्या करने वाले हैं, तो पहले तो हम इंट्रोडक्टरी पार्ट देखने वाले हैं कि क्यों, क्या बेनिफिट्स है, उसका ओवरव्यू क्या है, क्यों करना है एंड ऑल। फिर हम हमारी जो ब्रांड वैल्यू है उसको कैसे इम्प्रूव करें हम स्टोरी टेलिंग के थ्रू, वो हम देखेंगे। अपने ऑडियंस के साथ किस तरह से हमें ब्रांड क्रिएट करना है, उनके साथ किस तरह से एक पर्सनल कनेक्ट फॉर्म करना है, वो हम देखेंगे यहाँ पे। फिर मुझे अगर ज़्यादा ऑडियंस चाहिए मेरे ब्रांड के लिए तो वो मैं कहाँ से लाऊँ, वो मेरा जो एम है वो यहाँ पे सक्सेस हो सकता है। जो मेरा टाइम जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, तो कम समय में मैं ज़्यादा चीज़ें किस तरह से अचीव करूँ, ज़्यादा मेरा जो भी एम है, ऑब्जेक्टिव है, उसको मैं कैसे अचीव करूँ थ्रू द मीडियम ऑफ स्टोरी टेलिंग। सो दैट एक्चुअली वी आर गोइंग टू कवर। एंड फाइनली जो भी हमारा डिजायर्ड गोल है कि भाई हाँ ये किया तो मैं सक्सेसफुल बिजनेस कर सकती हूँ, सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन सकती हूँ, तो हाँ वो आपका गोल रीच करने के लिए भी स्टोरी टेलिंग जो है वो आपको हेल्पफुल रहेगा। सो होप इट मस्ट बी वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू। इफ यू हैविंग एनी डाउट्स और क्योरीज यू मे कनेक्ट मी डायरेक्टली। यू नाउ इफ यू आर वॉचिंग मी ऑन फेसबुक, सो यू मे राइट मी ऑन द कमेंट्स। आर वेबसाइट इज www.neetatcs.com, सो यू कैन गो थ्रू आर वेबसाइट, गेट आर कॉन्टैक्ट डिटेल्स। माई नंबर इज 9992900411, दिस इज माई व्हाट्सएप नंबर, सो यू कैन व्हाट्सएप मी फॉर गेटिंग मोर डिटेल्स ऑफ द वर्कशॉप। सो आई इन्वाइट यू ऑल टू कनेक्ट विथ अस एंड ग्रैब द अपॉर्चुनिटी ऑफ गेटिंग द रिवॉर्ड्स ऑफ फोर डिफरेंट वर्कशॉप ऑल्सो, एंड अलॉन्ग विद दैट यू आर गेटिंग फैबुलस एंड वंडरफुल वर्कशॉप ऑफ 7 days अलॉन्ग विद द लाइव सेशंस ऑन व्हाट्सएप एंड जूम। सो आई वुड लाइक टू इन्वाइट यू फॉर दिस वर्कशॉप, फॉर ज्वाइनिंग दिस वर्कशॉप। थैंक यू वेरी मच। होप यू माइट हैव गॉट क्लियर विद द आइडिया कि हाउ दिस वर्कशॉप इज गोइंग टू हेल्प यू आउट टू अचीव योर सक्सेस इन बिजनेस थ्रू स्टोरी टेलिंग। सो दिस मच फॉर टूडेज लाइव। थैंक यू वेरी मच। टेक केयर। बाय बाय।